हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। कॉफ अप का मतलब होता है ना चाहते हुए किसी को पैसा देना। कॉफ को आप यहाँ पर वर्ब की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ही हैड टू कॉफ अप फॉर द चैरिटी। उसे चैरिटी के लिए ना चाहते हुए भी पैसा देना पड़ा।